से आ रही है बिग ब्रेकिंग। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं रायबरेली की, जहां लगातार बारिश के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त है। रायबरेली का बुरा है हाल। जल भराव से परेशान रायबरेली की जनता, ज्यादातर वार्डों में भरा पानी। नगर पालिका की उदासीनता के चलते लोगों को उठानी पड़ रही है खासा दिक्कतें।